sir. He was too late to hear the first speech. अगर तुम लेट हो गए तो तुम पहले वाले स्पीच को सुन सकोगे या नहीं? नहीं. He was so late that he could not hear the first speech. Clear? He was too late to catch the train. अब ये देखो जाकर भी नहीं पकड़ सकता. He was so late that he could not catch the train. Was our guest, he could not enter. He was too tall to enter through the doorway. वो इतना लंबा था कि वो जाकर भी इस चौखट के नीचे से घुस नहीं आ सका. He was so tall that he could not enter through the doorway. The tea was too hot to be taken. The tea was too hot to be taken. चाय अगर बहुत गर्म रहेगी तो पी जाएगी या नहीं? It was so hot that it could not be taken. Yeah, I could not take it. देखो the tea was so hot that I could not take it, or the tea was so hot that it could not be taken. Not be taken. दोनों ही करेक्ट है, ठीक है. The food was too good to be wasted. करता नहीं है. The food was too good to be wasted. करता नहीं है. The food was so good that it could not be wasted. Be correct. It could, food को तो waste बनाओ. Could not be wasted. Passive बना रहे हो. और अगर तुम active बना रहे हो तो the food was so good that we could not waste. The water was too cold for us to bathe. The water was so cold that we could bathe. The water was so cold that, अरे, ladies club at the back. Pay attention here. ये जो sentence है ना, मैंने तुम्हें लिखा है था, the water was too cold for us to bathe. The water was so cold that we could not bathe. Verb पर ही खत्म हो गया. Preposition वगैरह नहीं है. We could not bathe. इन्हें नहीं भी लगाएं तो चल जाएगा क्योंकि तो infinitive आ गया. अगर इसी सेंटेंस को bathe in होता, the water was too cold for us to bathe in. अब तो मैं object लगाना पड़ जाएगा. The water was so cold that we could not bathe in it. The water was too cold to be entered into. अब इन्होंने into पे छोड़ दिया बोल सेंटेंस को. तुम्हें ट्रांसफॉर्म करते वक्त एक संज्ञा डालना पड़ेगा उसके बाद. जब प्रेपोजिशन में ट्रांसफॉर्मेशन वाला सेंटेंस रूल लिख लो. ट्रांसफॉर्मेशन वाला सेंटेंस अगर किसी प्रेपोजिशन पर खत्म हो तो हम दैट क्लॉज मतलब दैट वाला पार्ट, तो हम दैट क्लॉज में प्रेपोजिशन के बाद नाउन या प्रोनाउन लगाएंगे. समझ में आ गया? हम इनटू में छोड़ नहीं पाएंगे, हमें इनटू ही करना पड़ेगा. इनटू में छूट गया ना तो वॉटर वॉज टू कोल्ड टू बी एंटर्ड इनटू. इनटू पे आके सेंटेंस रुक गया. या तो ट्रांसफॉर्म दिस
up होगी क्योंकि बाद you will add a noun or a pronoun. Pronoun add करोगे. The water was so cold that we could not enter into it. ये करोगे. Is this clear? The tree was too high to be climbed. The tree was so high that we could not climb it. भी कर दो तू चलेगा. This means too fast to be understood. You never climb on a tree. You always climb either, you either climb a tree or you climb up a tree. You never climb on a tree. The tree is so high that I can't climb it. He speaks too fast to be understood. He speaks so fast that we जाकर भी understand नहीं कर पाते. Cannot understand him. We cannot understand him. The boy was too heavy. Sorry, the bag was too heavy to be carried. The bag was too heavy to be carried. The bag was so heavy that it could not be carried. वो भी करेक्ट है. करता लगा कर I could not carry it बनाओ वो भी करेक्ट है. The 12th sentence देखो सिंपली. The bag. क्या करना है? 11 रिपीट करो. ओके 11. ही स्पीक्स टू फास्ट फॉर अस टू अंडरस्टैंड हिम. ही स्पीक्स सो फास्ट दैट करता अस लगा रखा है. वी करो और कोई बहुत तेज बोलेगा जल्दी जल्दी बोलेगा तो समझ में आएगा या नहीं. इसलिए वी कैन नॉट क्योंकि टेंस स्पीक्स है प्रेजेंट टेंस. वी कैन नॉट फिर अंडरस्टैंड हिम है ना सेम. 12th, the bag was too heavy to be carried. The bag was so heavy. और ये देखो इसमें करता नहीं है. To be carried passive है ना सुप्रीम. To be carried passive है. इसलिए हम चाहते हैं इसको passive में बना सकते हैं. The bag was so heavy that it took no. Bag की जगह that clause के बाद वापस ही लाओ. It would not. ना इट कुड नॉट बी क्योंकि बैग इतना भारी है उठा पाएंगे या नहीं नहीं उठा पाएंगे. द बैग वाज सो हैवी दैट इट कुड नॉट बी कैरीड. और अगर करता डालना चाहे तो द बैग वाज सो हैवी दैट आई कुड नॉट कैरीड. तो अगला भाई है द बैग वाज टू हैवी फॉर मी टू कैरी इट. अगर कोई इतना भी लगाए तो तुमको द बैग वाज टू हैवी फॉर मी टू कैरी. अगर कोई यार रुक जाते द बैग वाज टू हैवी वहीं रुक जाए. द बैग वॉज टू हैवी ट्रांसफॉर्म. द बैग वॉज कुछ तो आगे द बैग सेंटेंस कंप्लीट है. द बैग वॉज टू हैवी सेंटेंस तो पूरा है और सार्थक है पर तुम्हें ट्रांसफॉर्म करना है. द बैग वॉज सो हैवी दैट और दैट लगाते तुम्हें रिफ्रेस करना पड़ रहा है. एक और क्लॉज जोड़ना पड़ रहा है. कर्ता क्रिया कर जोड़ना पड़ रहा है. द बैग वॉज सो हैवी अगर छोड़ दें यहीं पे तो लोग से आगे उन्होंने कुछ लिया ही था. तुम्हें तो लगाना है. ट्रांसफॉर्म का मतलब शक्ल बदलनी है. ट्रांसफॉर्म का मतलब उस सेंटेंस की शक्ल बदलनी है सार्थक बनाना है. और इस तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन दैट क्लॉज लेता है और दैट के बाद कर्ता क्रिया कर हम लगाते हैं. इसलिए द बैग वॉज सो हैवी दैट आई कुड नॉट कैरी. It could not be carried. It could be done. This shirt is too small for me. Yes, but. इसमें इतनी लगेगा कि जो the bag was too heavy for me to carry. मैं last में इतनी लगेगा. One second. वो अगर देना चाहे, वो इस sentence को दे सकते हैं. The bag was too heavy. Complete. ट्रांसफॉर्म करो तो भी आंसर वही आएगा. कॉपी में
लिखो the bag was too heavy. अगला लिखो the bag was too heavy for me. लिखो the bag was too heavy. अगला sentence लिखो the bag was too heavy for me. तीसरा सेंटेंस लिखो द बैग वॉज टू हैवी फॉर मी टू कैरी और चौथा सेंटेंस लिखो द बैग वॉज टू हैवी फॉर मी टू कैरी. नाउ नो वन थिंग ऑल फोर सेंटेंसेस आर करेक्ट. ऑल फोर सेंटेंसेस आर करेक्ट और चारों का ट्रांसफॉर्मेशन एक है. चारों का ट्रांसफॉर्मेशन एक है. द बैग वॉज टू हैवी लिखो द बैग वॉज सो हैवी. जैसी तुमने इतना हैवी, एक तो तुम कहते हो बैग बहुत भारी था, बैग बहुत भारी था. अब तुम ट्रांसफॉर्म करते हो तो तुम लगाते हो बैग इतना भारी था कि दैट, और तुम्हें बताना पड़ रहा है कितना भारी था कि मैं नहीं उठा सकती थी उसे, उसे उठाया नहीं जा सकता था. तो बैग बहुत भारी था इज अ कंप्लीट सेंटेंस. द बैग वाज टू हैवी कंप्लीट है. इसको ट्रांसफॉर्म करते वक्त तुम वही आंसर दोगे जो चौथे का दे रहे हो. द बैग वाज टू हैवी ट्रांसफॉर्म करके तुम लगा रहे हो बैग इतना भारी था कि उसे उठाया नहीं जा सकता था. द बैग वाज सो हैवी दैट इट कुड नॉट बी कैरीड. The bag was so heavy that I could not carry it. पर इस बैग को टू हैवी को चार तरीके से पूछ सकते हैं. आई गिव यू ऑल द फोर बट इज इट क्लियर. चार अपनी अपनी जगह करेक्ट है. उसी तरह से दिस शर्ट इज टू स्मॉल फॉर मी. उन्होंने सेकंड वाला दे दिया. मैंने तुमको बैग हैवी में फोर सेंटेंसेस दिए, उसमें से सेकंड वाला शर्ट में उन्होंने दिया दिस शर्ट इज टू स्मॉल फॉर मी. इट इज सो स्मॉल दैट आई कैन नॉट वेयर इट. क्लियर व्हाट हैपेंस इफ आई वांट टू डांस? श्योर This shirt is too small to be worn. This shirt is too small to be worn. This shirt is so small that shirt ko hi karta banao, it banao. It present tense cannot be plus third form verb passive wala worn. Clear, clear ho gaya? Nikki, not clear? कहाँ से clear है इसको? शुरू में है इधर में? इधर वाला है. आप में से किसी के भी मन में डाउट हो सकता है
कभी एंटीबायोटिक लगा रहे हैं, कभी एंटीबायोटिक नहीं लगा रहे, ये क्या चक्कर है, ये पूछ लिया। तो समझो जब भी प्लीज पे अटेंशन, फिर चूक जाएगा, फिर समझ में नहीं आएगा, स्पीड टूटेगा। लिसन, जब हम इसका पूछना है कि कहीं एंटीबायोटिक आ रहा है, कहीं एंटीबायोटिक नहीं आ रहा, क्या चक्कर है, इट का हम कैसे पहचाने एंड में इट आएगा या नहीं आएगा। ओके, नाउ यू जस्ट सी दिस, कैन बी कुड नॉट बी, माइट नहीं आएगा, कैन बी कैन नॉट बी, कुड बी कुड नॉट बी, इसमें इट नहीं आएगा, इसमें थर्ड फॉर्म कब आएगा, ये कैन बी और कुड नॉट बी में एंड में हम इट नहीं लगाएंगे, हम थर्ड फॉर्म वर्ब लगाएंगे, क्योंकि इट इज पैसिव। देखिए समझ में आया, और जहां कैन बी कुड बी, हाँ मतलब बी नहीं आ रहा, केवल कैन कैन नॉट कुड कुड नॉट ये आ रहा है, बी नहीं आ रहा, वहां तुम वाइट लगाओ। पर आज तुम घर जाके इसी रूल को सारे सेंटेंसेस में तुम सब टेस्ट करके देखो, है ना, टेस्ट दिस एंड सी, क्योंकि द बैग वाज टू हैवी टू बी और उसके बाद इट नहीं लगा के हम थर्ड फॉर्म वर्ब लगाएंगे कैरीड, टू बी कैरीड। द वाटर इन द पूल वाज सो कूल दैट we could, अब भी नहीं आ रहा, verb आ रहा, that we could enter into it। इसको practice करो घर पे, फिर भी doubt होगा तो पूछना। मैम ये जो 15 वाला sentence है, कौन सा 15 वाला, इसमें ये to be worn है। This shirt is too small to be worn। इसका जब किसी moment में तो camera की जगह could not ही लगाएंगे ना सर। This shirt is too small to be worn. This shirt is so small that it cannot be, cannot ही आएगा। भाई ये शर्ट इतना छोटा है कि ये पहना ही नहीं जा सकता, अभी भी नहीं पहना जा सकता वर्तमान काल में। Please pay attention, don't talk, ladies club has to stop, please pay attention here, listen। Surbhi is asking, This shirt is too small to be worn. तो इसमें हम past tense क्यों नहीं लगाएंगे? तो इसके पूछने का मतलब है, आपने पहनकर देखा होगा, तभी तो आपको पता चला कि आप उसको पहन नहीं सके। तो इसको हम past tense में क्यों नहीं लेंगे? वाजिब है ना question? कि shirt है, तुमने पहन के देखा होगा, फिर पता चला होगा, या मैं तो फिट ही नहीं हो रहा। तो तुमने पहन कर तो past में देखा, है ना? उस सेंस में नहीं है ये सेंटेंस। अगर उस सेंस में होता कि मैंने एक्चुअली ट्राई किया और वो मुझे फिट नहीं हुआ, तो मैं कहती कि द शर्ट वाज टू स्मॉल टू बी वॉर्न, मतलब द शर्ट वाज सो स्मॉल दैट आई कुड नॉट वेयर इट। मैं उस शर्ट को देख रही हूँ और मैं कह रही हूँ यार ये तो नहीं आए मेरे, ये मेरे नहीं आने वाला। द शर्ट इज सो स्मॉल दैट आई कैन नॉट वेयर इट, और दिस शर्ट इज टू स्मॉल, और शर्ट इज सो स्मॉल दैट इट कैन नॉट बी वोर्न। साइज अंदर तो आया ही है, पर तो फिर भी प्यारी लगती है, इसलिए मस्त है। ये बेटी की देन है, ये बेटी तो इतनी बड़ी चीज होती है। चलो नेक्स्ट, भारती मंद मंद मुस्कुरा रही है। भारती यू हैव टू गेट नो द रिसेंटली बैक, दैट इज व्हाई यू फाइन। नहीं आपने बोला ना बेटी बहुत अच्छी होती है, इसको हाँ बेटी बहुत बड़ी चीज होती है। चलो अब ये समझ में आ गया, ये फूड फूड ये सब आ गया। नेक्स्ट क्या था, शर्ट भी हो गया, शर्ट बहुत स्मॉल वाला भी हो गया। अब कितने
दिन रह गया हमारा फर्स्ट ग्रेड, तो तुम बाकी कट पाओगे अपने लेवल पे? अच्छा चलो फिर आज ही चेक करो। द वर्क इज टू मच फॉर एनी मैन टू डू सिंगल हैंडेड। अब मैं जल्दी से कर रही हूँ। द वर्क इज सो मच दैट नो मैन, आ गया ना टेढ़ा, नो मैन कैन डू इट सिंगल हैंडेड। अभी सेंटेंस पे स्टार लगाओ। एनी मैन का मतलब कोई भी आदमी नहीं कर सकेगा। इस सेंटेंस का मतलब ये है कि ये काम इतना ज्यादा है कि एक आदमी, कोई भी आदमी अकेला इसको नहीं कर पाएगा, है ना? तो ये काम इतना अधिक है कि कोई भी आदमी, नो मैन कैन डू द वर्क सिंगल हैंडेड। तो डू द वर्क के लिए अपन ने डू इट लगाया। द वर्क इज सो मच दैट नो मैन, एक भी आदमी ऐसा नहीं है जो इसको कि सिंगल हैंडेड कर ले, दैट नो मैन कैन डू, और फिर कर्म लगाओ इट। नो मैन कैन डू द वर्क ना, तो नो मैन कैन बी तो आएगी, नो मैन कैन डू इट, और फिर सिंगल हैंडेड लगाओ। The fact is too clear to require proof. The fact is so clear that the fact does not require proof. The fact is so clear. We do not require. आएगा फिर cannot नहीं, cannot का मतलब जाकर भी नहीं कर सकते, could not, cannot. ये तथ्य इतना साफ है कि इसमें किसी प्रूफ की आवश्यकता ही नहीं है। द फैक्ट इज सो क्लियर दैट इट कैनॉट, नहीं, इट डज नॉट रिक्वायर, इसमें प्रूफ की आवश्यकता ही नहीं है। इट डज नॉट रिक्वायर प्रूफ। क्यों? क्योंकि सुनो, ये फैक्ट इतना साफ समझ में आता है कि इसमें प्रूफ की क्या जरूरत है, इसमें प्रूफ की जरूरत ही नहीं है। Does not require. Cannot तो तब आता है जब जाकर भी नहीं होता। Fact इतना clear है, नहीं जरूरत है हमें proof की। She was sobbing too deeply to make any answer. She was sobbing so deeply that she could not. सिस्की ले के बोल ही नहीं सकी। She could not make any answer. He is too clever to be fooled. He is too clever to be fooled. He is too clever for us to fool him. He is so clever that he. अगर पैसे बनाना है तो क्या बनाओगी निकी? He is so clever that बना. He is so clever that help मत करो, उसको आता है वो बस इतने कॉन्फिडेंस नहीं करते। He is so clever that करता लगा, करता कौन है? He और फिर is आया तो इसलिए क्या नॉट, और फिर to be fooled passive है ना, देखिए मूल सेंटेंस 19, मूल सेंटेंस He is too clever to be fooled है ना, to be आ गया ना, तो ये तुम्हारा पैसिव है। तब जब तुम इसको ट्रांसफॉर्म करोगी, he is so clever that he cannot be fooled, बस वही तो है, पैसिव है ना। और अगर एक्टिव में बनाओगे, he is so clever that we cannot fool him, मतलब he is too clever for us to fool him. He is so clever that we cannot fool him. देखिए सेंटेंस में स्टार्ट लगाओ, घर में जाके प्रैक्टिस करना सकता है। यस अर्चिता, इसमें ये बन सकता है, he is so clever that no one can fool him. हाँ, बना सकते हो, तो भी पैसे भी बनाओगे। He is so clever that he cannot be fooled by anyone.
He's too strong to give up easily. He's too strong to give up easily. He's so strong that cannot chakar bhi nahi karega ya itna strong hai ki wo karega hi nahi. He will not. Dekhi, wo itna strong hai ki wo chakar bhi give up nahi karega. Nahi, wo chahega hi nahi give up karna. वो इतना स्ट्रॉन्ग है ना, वो गिव अप ही नहीं करेगा. ही इज सो स्ट्रॉन्ग दैट ही विल नॉट गिव अप. क्लियर है? फिर ये द पजल वाज टू डिफिकल्ट. ये सब तो मैंने करा दिया था.